आपको दिखाने वाले टीवीएस विक्टर में पंचर कैसे रिपेयर करें। तो ये देख पाएंगे आप। सबसे पहले चेक करना पड़ता है कि हवा कहाँ से लीकेज कर रही है। तो ये हवा कहीं से लीकेज कर रही है, आपको आवाज़ सुनाई दे रहा होगा। वो नहीं है, वो नहीं है, आवाज नहीं जा रही। और दूसरा वाला ये है, यहाँ से आ रही है। तो ये एक पंचर लीकेज मिल गया हम लोगों को। ये देखिए, ये जो है पंचर यहाँ पर रिपेयर बन चुका है और यहाँ पर फिर से एक लीकेज हो गया है। ये देखिए, यहाँ पर जैसे ही पानी पड़ता है तो ये पानी उड़ जाता है।